हमारे पास गाड़ी है महिंद्रा जीतो पेट्रोल और इस गाड़ी में जो फॉल्ट है फर्स्ट सेकेंड और फोर्थ रिवर्स गियर अच्छा चल रहा है, लेकिन जैसे ही थर्ड गियर डालते हैं गाड़ी में घड़घड़ा के साउंड आता है। वो साउंड में आपको थोड़ा दिखा देता हूँ, फिर इसके बारे में हम बात करेंगे। फर्स्ट हम क्लच प्रेस किया और गाड़ी को हम करते हैं स्टार्ट। गाड़ी स्टार्ट हो गया, जैसे ही हम थर्ड गियर डालते हैं स्टार्ट जाएगा तो ये देख सकते हैं किस तरह साउंड आ रहा है। देख सकते हैं, आपको साउंड मालूम चलता होगा किस तरह साउंड आ रहा है। तो ये गाड़ी में प्रॉब्लम है। आपको थोड़ा मैं पीछे भी ले जाकर दिखा देता हूँ। ये इसका गियर का सिलेक्टर है और ऑलरेडी चेंज हो चुका है, न्यू लगा हुआ है। कभी कभी गियर पड़ भी जाता है, चलता है, कभी कभी साउंड आता है। तो गाड़ी में ये प्रॉब्लम है। अगर सॉल्यूशन आपको मालूम है जो क्या प्रॉब्लम है तो कमेंट में कीजिएगा, नहीं तो मेरा वीडियो का वेट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। मैं 100% सॉल्यूशन के साथ आपको वीडियो दूंगा, तब तक चैनल को सब्सक्राइब। तो फाइनली हम गियर बॉक्स इसका ओपन कर लिए, आप देख सकते हैं, क्योंकि इसका जो फॉल्ट था गियर बॉक्स में ही था। और ये आप देख सकते हैं लोअर आर्म खोल के हम गियर बॉक्स उतारते हैं क्योंकि इजीली उतर जाता है। अंदर 14 का 4 को बोल्ट खोलने से अच्छा दो लोअर आर्म का 2 बोल्ट खोल दो, अपना ड्रेस आउट बाहर आ जाता है, एक ड्रेस आउट उधर ही रह जाता है ये इस कंडीशन में। और ये पूरा पार्ट से, और गियर बॉक्स उतरने के लिए सिलेंसर भी उतरना पड़ता है। और ये है इसका गियर बॉक्स जो कि मैं पूरा पीस करके रखा हूँ। इधर पूरा कुछ पार्ट्स पड़ा हुआ है, इधर हाउसिंग है, और ये इसका जो है मेन काउंटर सॉफ्ट और मेन सॉफ्ट है। और इस गाड़ी में जो थर्ड गियर में प्रॉब्लम आ रहा था, जो साउंड आ रहा था, जो कि मैं पहले वीडियो में दिखाया था, वो प्रॉब्लम मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसमें ये 1 नंबर गियर है और ये 2 नंबर है, ठीक है। इस पर 1 और 2 को बैठता है, 3 और 4 इस पर बैठता है। तो ये 3 नंबर है और ये 4 नंबर है। ये छोटा 4 नंबर है, जो कि सभी गाड़ी में टॉप पिनियन में 4 नंबर जो है, छोटा टॉप पिनियन में 4 नंबर रहता है, तो इस पर भी है। लेकिन इसका 3 नंबर सिग्नेचर रिंग बराबर है, लेकिन 4 नंबर का टूटा हुआ है। ये आप देख सकते हैं, थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं 4 नंबर जो है इसका टूटा हुआ है, पूरी तरह कट हो गए है 4 नंबर। लेकिन साउंड जो आ रहा था, हाँ, तो इसको अब हम ओपन करके दिखाएंगे, क्योंकि 4 नंबर में साउंड नहीं आ रहा था, 3 नंबर में कुछ तो मसला है जो 3 नंबर में साउंड आ रहा था और 4 नंबर में साउंड नहीं आ रहा था। अब इसको हम ओपन करेंगे तभी जा करके पता चलेगा। फर्स्ट इसको हम ओपन करते हैं। ओपन करने के लिए इसका जो है ये पिन निकालना पड़ेगा और फिर वायरिंग निकालना पड़ेगा। ऑब्जर्व करने वाले और एक बात है, इसका जो 3 नंबर गियर है, ये आप देख सकते हैं, इसका फ्रोक भी कट हो गया है। ये फ्रोक कट हो गया, इसको भी हमको चेंज करना पड़ेगा। इसका पीस जो है ऑलमोस्ट इसका गियर बॉक्स में होगा। ये देख सकते हैं, ये इसका पीस है जो इसका मुंह से कट हो गया, और ये कट होके फुल जो है ये सब बाबरी जो दिख रहा है वो उसी का है, और उसी के कारण जो है सिग्नेचर रिंग वगैरह पूरा टूटा है। तो उसको भी हमको चेंज करना पड़ेगा। ये सब ब्रश के माध्यम से ऐसे डीजल के माध्यम से निकल लीजिएगा। और इस पे आप देख सकते हैं इसके अंदर जो है घुसा हुआ है, जो टूटा था ना फरोक का 3 नंबर का, वो घुसा हुआ है। ये देख सकते हैं पीस वगैरह, ये सब पूरा सही तरह क्लीन कीजिएगा, क्योंकि ये सब थोड़ा बहुत रह जाने से फिर से आपका गियर में प्रॉब्लम हो सकता है। ये वही 3 नंबर फॉर्क का पीस है जो कट हो गया था। ये आप देख सकते हैं। तो अब हम पूरा सही तरीके से क्लीन करेंगे डीजल के माध्यम से। ये देख सकते हैं पूरा हम इस पर डीजल वगैरह मार दिया, अब इस पर पानी मारेंगे। और इधर भी क्लीन करने के लिए अभी बचा हुआ है, पूरा पिनियन भी है, सब पिनियन रखा हुआ है। पूरा हम क्लीन करेंगे सही से, फास्ट पानी से, डीजल से, पानी से पूरी तरह क्लीन करेंगे, क्योंकि सफाई से ही गियर और इंजन चलता है, इसलिए सफाई बहुत ही ज़रूरी है। ये जो ब्रश मारने पे जो पीस निकल रहा है ना, ये सब जो वाइट दिख रहा है, ये देख सकते हैं छोटा छोटा, और इस पर फाइबर सब में ज़्यादा है, ये आप देख सकते हैं। ये सब जो है ना वही 3 नंबर फ्रोक जो कट हुआ था उसी का जो है ये है, ये देख सकते हैं, यही सब जो है पिस गया है। तो पूरा पार्ट्स को हम पानी मार के क्लीन कर लिए, ईयर मार के लॉक सब, इसका ऑयल सील, छोटा जितना भी पार्ट्स था, चाहे छोटा हो या बड़ा हो, क्योंकि जो बाबरी दिख रहा था वो सब जाने से फिर से आपका वायरिंग को कट करेगा, आपका गियर पिनियन में जाकर फंसेगा और फिर जा कर के वो प्रॉब्लम करेगा और फिर से गाड़ी में साउंड पैदा लगेगा। इसलिए पूरी तरीके से हम पानी फर्स्ट डीजल मारे, आपको जो दिखाया, फिर पानी मार के क्लीन किए, ठीक है। अब इसका हम फिटिंग करेंगे। 3 और 4 का जो आउटर हाफ कट हो गया था, यानी 3rd 4th का, तो ये बहुत ढूंढ के थक गया, मार्केट में मिला नहीं। लास्ट में
फुल इसका असेंबली परचेज किया। ये आप देख सकते हैं 2057 रुपीज़ में, और 3rd 4th गियर का है। ये इसका असेंबली है, इस पर पूरा सेट लगा हुआ है, ये आप देख सकते हैं। तो हम इस सेट को पूरा डालेंगे और फिर चलाएंगे। इस पर रिंग उंग सब आ गया, पूरा सेट फिट करेंगे। ये जो आप देख रहे हैं आउटर हॉप में जो लाइनिंग वाला हिस्सा है, ये नीचे के साइड आएगा, ऐसा ऐसा फिट कर लिया। ये बैठ गया। अब इसके ऊपर जो है ये हम बैठा लेंगे, पूरा फ्री जाएगा, बैठ गया। और इसके ऊपर वॉशर डाल के इस वायरिंग को हम प्रेस कर लेंगे। बस इतना ही काम है, दूसरा कुछ नहीं। इस वायरिंग को हम प्रेस कर लेंगे। समझ जाइए, ये घाट कटा हुआ नीचे, थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ मैं। ये नीचे देख सकते हैं, सिग्नेचर रिंग ब्रश रिंग अभी न्यूट्रल में है। उसके ऊपर ये बैठेगा, उसके ऊपर ये वायरिंग लेगा, एक वॉशर, उसके ऊपर वायरिंग देगा, प्रेसिंग। पार्ट्स ढूंढने में बहुत टाइम लग गया भैया। अभी पूरा बांध के क्लीन करके रखे थे, नहीं हुआ था। पार्ट्स नंबर मैं आपको दिखा देता हूँ, इससे आप ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं, थोड़ा जूम करके। और हमारे चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि इस प्रकार का वीडियो हम अपडेट करते रहें। और एक चीज़ बता देता हूँ, डीजल गाड़ी पेट्रोल गाड़ी का सब जो है सेम ही होता है, महिंद्रा जीतू का। अब इसके ऊपर इस लॉक को हम बैठाएंगे। ये है इसका लॉक, ये लॉक बैठेगा। लॉक बड़ा हो गया, इसको छोटा करेंगे। 3 और 4 नंबर का जो फॉर्क टूटा था उसको भी हम न्यू मंगा लिया, ये आप देख सकते हैं। क्योंकि ये यहाँ से कट हो गया था और ये कट हो गया था, तो इसको भी हम न्यू फिट करेंगे। ये क्या भी नहीं, इसको बिल्कुल इजी बैठा लीजिएगा। और ऐसे बैठाने के बाद ये पिनियन इस तरह रखने के बाद इस पर पहना लेना है। अब फिर दोनों को एक साथ में बैठेगा। वीडियो बनाने में बहुत ही मुश्किल होता है दोस्त। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देख सकते हैं इस तरह बैठा के। अब दोनों को क्रोन बैठाने के बाद इसको दोनों को हम एक साथ में बैठाएंगे। फुल रेडी कंडीशन। रिवर्स गियर का आपका लोकेशन ये जो मार्क मार के रखे हैं इधर रहना चाहिए, नहीं तो बाद में आपको रिवर्स बोल्ट फंसाने में मुश्किल होगा। ये देख सकते हैं, थोड़ा कैमरा में टेढ़ा दिखता होगा, ये सीधा है। बाकी 1 नंबर 2 नंबर और ये 3 नंबर और 4 नंबर तो हम चेंजे कर दिए, इनर ऑफ इनर स्लिप। ये रिवर्स का यहाँ पे 12 नंबर का 2 बोल्ट लगा दीजिएगा। ये रिवर्स गियर का थोड़ा पिनियन कट हो के है, ये क्या भी नहीं। जब हाफ क्लच में आप गियर चेंज करते हैं उस टाइम 1 नंबर में जा कर के वो अटैच होता है और उस टाइम साउंड आता है, उसी में जो है ये जाता है। क्योंकि रिवर्स गियर चलता है आपका टॉप पिनियन में, यहाँ पे जाके अटैच होता है, टॉप पिनियन के साथ जो है चलता है। तो बॉन्ड वगैरह भी हम लगा लिया। अब फाइनली हम इसको गियर बॉक्स को बैठाएंगे, इसका हॉजिंग बैठाएंगे। इस लोकेशन का मैनर ध्यान रखना, नहीं तो आपको बाद में फिर से ओपन करना पड़ सकता है। लास्ट में ये लॉक लग गया, ये देख सकते हैं। ये थोड़ा फ्री है, घूम रहा है, लेकिन ये टाइट है। लॉक लग गया, ये भी टाइट हो गया। थोड़ा डाउन किए तो थोड़ा टाइट हो गया वो भी। और ये सिलेक्टर जो है आप देख सकते हैं न्यूट्रल कंडीशन में है गियर। आपको मैं थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं न्यूट्रल कंडीशन में है, और ये हॉल में जा कर के ये सिलेक्टर जो है जाके बैठेगा। ये इस दिशा में सिलेक्टर बैठेगा आपका पूरा, ये चला जाएगा और ये इधर जाके लॉक हो जाएगा। ये हो गया सिलेक्टर फिनिश। ये दबा करके इस पर सिलेक्टर टाइट हो जाएगा। 3 जो है 12 नंबर का बोल्ट रहता है। वीडियो बनाने में मुश्किल हो रहा है, नहीं तो मैं आपको बोल्ट लगा के दिखा रहा हूँ, क्योंकि एक हाथ से कैमरा पकड़ने का नहीं होता। अकेला मेहनत करके वीडियो बना रहा हूँ सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए, जो आप लोग कभी भी जीतू का अगर गियर बॉक्स बनाए तो वह अच्छी तरह बना सके। मेरा मेहनत को सफल करके एक लाइक कीजिएगा, ताकि मैं समझूँ जो मेरा मेहनत हो गया। महिंद्रा जीतू पेट्रोल BS4 का गियर बॉक्स रेडी। मैं आपको गियर डाल के भी लास्ट दिखा देता हूँ। ये हो गया आपका 3 और ये हो जाएगा सामने 4, और डाउन में इधर आ गया 1 और इधर चला गया 2, और हाइट में ये चला गया रिवर्स, आगे की तरफ हो गया रिवर्स। तो ये था पेट्रोल गाड़ी का गियर बॉक्स रिपेयरिंग का वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक। थैंक यू वेरी मच एंड अस्सलाम वालेकुम।